पूरा बरसात का फुल मजा। रुक जा मैं तारी बेटी में ना कहा। राम राम बोल दो सभी को। राम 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 राम। गीले होके राम राम। गीले हो गई। शिवानी भी मस्ती कर रही है। अरे यार इतना खिलोगे तो कैसे काम चलेगा फिर? हाँ वो नहा रही है। वो पहली बरसात का भी छतरी खोलने लगा है। हाँ तो इस पानी से शायद तबीयत भी ऐसा नहीं होता, पर लोगों को मानना है कि कुछ तबीयत ऐसे गीला होगी। हाँ डांस तो अच्छा आ रहा है। डांस है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, लाइक करना। दिखाओ वाला डांस कैसे आ रही है, पकड़ो। हाँ चलो करो, मतलब बरसात का पूरा मज़ा। हाँ देखिए कैसे डांस कर रही है, अच्छा हो तो बताना। हाँ चलो करती रहो ऐसे। वो तो गीली हो रही है, बरसात का पूरा मज़ा लड़की ही ले रही है और ये तो डांस करने में मगन है। चलो जय हिंद दोस्तों, अब रखें। वीडियो अच्छी लगे तो हाँ सब्सक्राइब जरूर करिए। बरसात में गीले होके। चलिए धन्यवाद सर।